महफ़िल के लिए लिखा है फिर से वहीं से कि शहर अनजान है पर ये प्यार अपना है। शहर अनजान है पर ये प्यार अपना है, साथ बनाए रखना दोस्तों, मुझे अभी लंबा चलना है। तो एक मोमेंट के ऊपर, तुम्हारे साथ बिताए पलों में हमने ऐसा भी वक्त गुजारा था। तुम्हारे साथ बिताए पलों में हमने ऐसा भी वक्त गुजारा था, चांद आधा था आसमां में, तुम्हें देखकर हमने पूरा चांद पुकारा था। अब अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं, तो उसके ऊपर पूछते हैं मुझसे अक्सर लोग, ये शायरियाँ किस लिए लिखते हो? क्या दिल टूटा है तुम्हारा, या किसी से बेइंतहा मोहब्बत करते हो? पूछते हैं मुझसे अक्सर लोग, कौन है इन नज़्मों शायरियों के पीछे? कहाँ से सीखा तुमने ये लिखना सुनाना? नफ़रतों में रहकर मोहब्बत की बात करते हो, अरे साहब ये मोहब्बत को तुम इबादत इबादत क्या लिखते हो? पूछते हैं मुझसे अक्सर लोग, कभी कायनात लिखते हो, कभी एहतराम लिखते हो, तुम मोहब्बत को मोहब्बत ही नहीं, नदी पहाड़ आसमान भी लिखते हो। आ, तुम मोहब्बत लिखते हो सिर्फ, या मोहब्बत जिया भी करते हो? तुम जिसको अपना चांद लिखते हो, उसका नाम क्यों नहीं लिखते हो? पूछते हैं मुझसे अक्सर लोग। तो अभी मैंने जो ख्याल ख़त्म किया उस पर मेरा कुछ एक थॉट है कि पूछते हैं मुझसे अक्सर लोग, तुम जिसको अपना चांद लिखते हो, उसका नाम क्यों नहीं लिखते हो? मेरा मानना है कि जिस नाम को मन में सोचने से दिल में रोशनी हो जाती है, बिल्कुल वैसी रोशनी जैसी चांद की चांदनी से खुले आसमान में हो जाती है, तो फिर उसका नाम लिखकर उस रोशनी को दिल से दूर क्यों किया जाए? अब लोग जो मुझसे पूछते हैं कि क्यों लिखते हो, मैंने उस पर लिखा है कि कमरे में आज मेरे अलावा नहीं कोई, मतलब एक रात और कट रही है ये सोचते हुए, तुझसे मिलने का बहाना मिले कोई। मैं लिखता इसलिए नहीं कि पेशा है मेरा, मैं लिखता इसलिए हूँ कि थोड़ा थोड़ा मुझे भी ख़राब कर रहा है कोई। अब एक पॉइंट पे मैंने शायरी भी लिखी है और एक ख्याल भी है, तो पहले शायरी करूँगा कि कहती है सिर्फ मोहब्बत लिखते रहते हो, कहती है सिर्फ मोहब्बत लिखते रहते हो, कभी तारीफ़ भी किया करो हमारी। कहती है सिर्फ मोहब्बत लिखते रहते हो, कभी तारीफ़ भी किया करो हमारी। अब उसे कोई समझाए कि तुम एक शायर की मोहब्बत हो, और इससे ज़्यादा क्या तारीफ़ करूँ मैं तुम्हारी। अब इस पे ख्याल है कि बात बात पे अपनी तारीफ़ सुनने वाली लड़की, सुनो तुम एक शायर की मोहब्बत हो, और इससे ज़्यादा क्या तारीफ़ करूँ मैं तुम्हारी। जिसकी गज़लें तुमसे शुरू होती हैं, जिसकी नज़में तुम पे आके ख़त्म होती हैं, जिसके शेर तुमसे होते हैं, जिसकी शायरियाँ तुम पे होती हैं, जिसके ख्याल तुमसे पूरे होते हैं, जिसके अल्फाज तुम्हारे लिए आपस में लड़ते हैं। समझो जान तुम एक शायर की मोहब्बत हो, और इससे ज़्यादा क्या तारीफ़ करूँ मैं तुम्हारी। अब एक मतला दो शेर हैं कि एक ही तितली रहती है अपने बाग में, वो भी खोई रहती है ना जाने किस राग में, ना मेरा हुआ करती है ना अपना होने देती है, ये कैसा ताल्लुक़ रखती है मेरे साथ में। ना भिगाया करती है ना भीगने देती है, ये कैसी बारिश होती है मेरे बाग में। आ, अब ये उन लोगों के लिए जिन्हें अपनी मोहब्बत नहीं मिली, तो दो लाइन ही हैं कि मिलता नहीं मोहब्बत में मुकाम सबको, मिलता नहीं मोहब्बत में मुकाम सबको, तुम मेरी नाकामी को अपनी कामयाबी मत समझो। आ, फिर अब दो चार लाइनें हैं कि इस तरह कि एक तरफ मैं खुश हुआ ये सुनकर कि मुझ जैसी कोई मोहब्बत नहीं कर सकता, एक तरफ मैं खुश हुआ ये सुनकर कि मुझ जैसी कोई मोहब्बत नहीं कर सकता, एक तरफ अफसोस हुआ उसने ये कहा भी तो मुझसे जाते बिछड़ते वक्त। हाँ, फिर दो लाइन है कि किन लफ्ज़ों में लिखूं मैं अपनी इस एक तरफा मोहब्बत को, बेजुबां सा इश्क है तुम्हें खामोशी से चाहता है। हाँ, थैंक यू।